मठ और पहाड़ों में रहने वाले सन्यासी बाबा को सीएम बनाओगे तो फिर यही होगा। उनको क्या पता घर की कीमत क्या होती है। अरे पूरी जिंदगी खत्म हो जाता है एक घर बनाने में, और तुम्हें शर्म नहीं आती बुलडोजर चलाने में। जी हाँ, उत्तर प्रदेश में एक साथ 75 घरों में बुलडोजर चला दिया गया है। जब अब्दुल के घर में बुलडोजर चलता था तो अनभक्त मजा ले रहा था। अब एक एक करके अनभक्तों के घरों में बुलडोजर चलना शुरू हो गया है।